Hello everyone, how are you all? Welcome back to my YouTube channel Learn with Shirin Kazi. This is Fairy Candles worksheet standard first Sem2. Lesson number 11, the pearl of the Indian Ocean. Fill in the blanks. Sathi is a 7-year-old girl from Sri Lanka. 7. SEVEN. 7. Everyone at home eats rice daily. Rice. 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 There are hills near Colombo on which different kinds of wild flowers grow. Colombo. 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 Sathi's grandfather worked in a tea garden. TEA. Tea. Sri Lanka is an island shaped like a teardrop. TEAR. Teardrop. DROP. Drop. There are many gardens where beautiful plants grow. PLANTS. Plants. Sathi is a 7-year-old गर्ल फ्रॉम श्रीलंका. साथी जो है 7 साल की लड़की है श्रीलंका से. एवरीवन एट होम ईट्स राइस डेली. डेली सब लोग राइस खाते हैं, चावल खाते हैं. देर आर हिल्स नियर कोलम्बो ऑन विच डिफरेंट काइंड्स ऑफ वाइल्ड फ्लावर्स ग्रो. हिल्स है नियर कोलम्बो जहाँ पर डिफरेंट वाइल्ड फ्लावर्स ग्रो होते हैं. साथीस ग्रैंडफादर वर्कड इन अ टी गार्डन. साथी के जो ग्रैंडफादर है, दादा है, वो गार्डन में टी गार्डन में काम करते हैं. श्रीलंका इज एन आइलैंड शेप्ड लाइक अ टीयर ड्रॉप. श्रीलंका जो है वो उस जो द्वीप है, श्रीलंका का द्वीप है, वो एक आंसू की बूंद जैसा शेप्ड है उसका. टीयर ड्रॉप मीन्स आंसू की बूंद. देर आर मैनी गार्डन्स वेयर ब्यूटीफुल प्लांट्स ग्रो. बहुत सारे गार्डन्स हैं जहाँ पर ब्यूटीफुल प्लांट्स उगते हैं. वोकैबुलरी मैच द वर्ड दैट मीन द सेम. हार्ड, डिफिकल्ट, लिसन, ईयर, हॉप, जंप, फास्ट, क्विक, क्वाइट, साइलेंट. हार्ड मुश्किल. डिफ़िकल्ट मीन्स मुश्किल काम है. हार्ड मीन्स मुश्किल होता है. डिफ़िकल्ट है लिसन सुनना. ईयर हॉप जंप करना. फास्ट बोले तो बहुत क्विक जल्दी से करना. क्वाइट साइलेंट मीन्स चुपचाप. साइलेंट क्वाइट. फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट वर्ड्स फ्रॉम द ब्रैकेट्स. सीमा इज इन द गार्डन. ऑन इन. आंसर इन. The books are on the table. In, on. The dog ran in front of the car. In front of, in front of. Reena is standing behind her sister. Behind, under, behind. My cat hides under the bed. On, under. There is a mango tree near my house. Near, on, near. सीमा जो है वो गार्डन में है, इन द गार्डन में है. द बुक्स टेबल के ऊपर है, ऑन द टेबल. द डॉग रैन इन फ्रंट ऑफ द कार. कार के सामने डॉग भागा. रीना इज स्टैंडिंग बिहाइंड हर सिस्टर. रीना जो है उसके सिस्टर के पीछे खड़ी है. बिहाइंड. माई कैट हाइड्स अंडर द बेड. मेरी जो कैट है वो बेड के नीचे हाइड हो गई. देयर इज़ अ मैंगो ट्री नियर माई हाउस. मेरे हाउस के पास मैंगो ट्री है. सीमा इज़ इन द गार्डन. सीमा गार्डन में है. द बुक्स आर ऑन द टेबल. बुक्स टेबल के ऊपर है. द डॉग रैन इन फ्रंट ऑफ द कार. डॉग जो है कार के सामने से दौड़ा. रीना इज स्टैंडिंग बिहाइंड हर सिस्टर. रीना अपने बहन के पीछे खड़ी हुई है.
माई कैट हाइड्स अंडर द बेड. मेरी जो बिल्ली है वो बेड के नीचे, बेड के अंडर मीन्स बेड के नीचे छुप गई है. देयर इज़ अ मैंगो ट्री नियर माई हाउस. मैंगो ट्री है मेरे हाउस के करीब में. Thank you so much for watching my video. That was the end of lesson 11, the Pearl of the Indian Ocean. Please do like, share and subscribe my channel, Learn with Shireen Khazi. Also don't forget to press the bell icon. And if any queries, write comments in the comments box. Thank you so much. Please show this to your children. And don't skip it. Watch it till the end. Please, for to get new videos, please subscribe more and more. Thank you so much.